मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, पहले आप वो वीडियो मुलाहिज़ा करें जिसमें इको नहीं है। उसके बाद आप वो वीडियो मुलाहिज़ा करें जिसमें इको है। और फिर मैं आपको बिल्कुल ही इंतहाई आसान तरीके के साथ, बहुत ही आसान वे के साथ बताऊंगा कि किस तरह मैंने अपनी इस वीडियो में इको लगाई है और आप भी आसानी के साथ लगा सकते हैं। तू शाहे खूबा तू जाने जाना, तू शाहे खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मल किताब तेरा न बन सकी है, न बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा। तू शाहे खूबा तू जाने जाना, तू शाहे खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मल किताब तेरा न बन सकी है, न बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा। तो जी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि मैंने अपनी वीडियो में इको लगा ली है। तो मुझे इस वीडियो में इको लगाने के लिए 3 एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ी। ठीक है, जो मैं वन बाय वन आपको बता रहा हूँ। इनकी पिक्चर्स भी आपको साथ आ रही हैं, आप इनके नाम भी आपके साथ आ रहे हैं। ये आप आसानी के साथ अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। पहली एप्लीकेशन आपके पास है वीडियो टू MP3 कन्वर्टर। ठीक है जी, आपने इनको इंस्टॉल कर लेना है। दूसरी एप्लीकेशन आपके साथ है ऑडियो रिकॉर्डर एंड एडिटर। ठीक है, ऑडियो रिकॉर्डर एंड एडिटर, ये आपने इंस्टॉल कर लेनी है। और तीसरा, कोई भी आपने मीडिया जिसमें वीडियो एडिट करते हैं, कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है। मैंने माई वीडियो एप्लीकेशन डाउनलोड की हुई है। आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सामईन स्टार्ट करते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया कि जब आप तीनों एप्लीकेशंस डाउनलोड कर लेंगे प्ले स्टोर से, तो सबसे पहले आपने जो आपकी रिकॉर्ड की हुई नात है उसको ऑडियो में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले जो आपने एप्लीकेशन यूज़ करनी है वो ये है वीडियो टू MP3। इसको आप ओपन करेंगे। इसमें आपने जो अपनी रिकॉर्ड की हुई नात है, जो आपने वीडियो बनाई थी, वो उसको आप कन्वर्ट करेंगे। ये देखें, ये टॉप पे है वीडियो टू MP3। मैं अभी अपनी नात को कन्वर्ट करूँगा ऑडियो में, देन ऑडियो के ऊपर मैं इको लगाऊँगा। तो ये आप देखें, इसको मैं कन्वर्ट करता हूँ। ये मैंने सेव का बटन दबा दिया, ये जस्ट चंद सेकंड लगाएगी तो ये कन्वर्ट हो जाएगी। कन्वर्ट होने के बाद ये सेव होगी आपकी उस ऐप में जिसमें आपने इको लगानी है। बहुत सिंपल प्रोसीजर है, जस्ट आपने पॉइंट वाइज नोट करना है कि तीनों एप्लीकेशंस काम कैसे करेगी। सबसे पहले वीडियो को आपने MP3 में कन्वर्ट करना है। अभी हमारी कन्वर्जन हो रही है, जस्ट चंद सेकंड में ये कन्वर्जन कंप्लीट हो जाएगी। नेक्स्ट स्टेप में मैं आपको लेके जाऊँगा दूसरी ऐप में, जहाँ पे ये हमारी ऑडियो जाके स्टोर हो चुकी होगी, वहाँ पे हम इसको इको लगाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं, दूसरी ऐप ओपन करते हैं। दूसरी ऐप आपके सामने ये मैंने अभी इंस्टॉल की थी, ऑडियो रिकॉर्डर एंड एडिटर। ऑडियो रिकॉर्डर एंड एडिटर पे जब आप आएंगे तो जो अभी हमने अपनी जो नात कन्वर्ट की MP3 में, वो यहाँ पे एक्सटर्नल ऑडियो के टॉप में पड़ी हुई है। ठीक है, यहाँ से आप इसको, ये देखें, ये 42 सेकंड की, यहाँ से आप इसको ये 3 डॉट पे क्लिक करेंगे तो ये इंपोर्ट का बटन है, यहाँ से आप इसको इंपोर्ट करेंगे तो ये आपकी आ जाएगी यहाँ पे, ये रिकॉर्डिंग में। ठीक है, यहाँ पे आपने इसके साथ अब इको लगानी है। इसको आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडिटर है और यहाँ पे राइट साइड पे इफेक्ट हैं। ये इको का बटन आपको नज़र आ रहा है, यहाँ से भी आप इको लगा सकते हैं। ठीक है, और दूसरा ऑप्शन जो इको से भी बेस्ट है वो आप इफ़ेक्ट्स में जाएंगे। ये ऊपर जो एडिटर के साथ इफेक्ट है, इफ़ेक्ट में आगे जाएँ तो आपके पास एक ऑप्शन आता है जो मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ, इको ट्यूब। जब आप इसको इको ट्यूब में करेंगे तो ये इसकी आवाज़ इको से भी प्यारी है। इको ट्यूब में आपने इसको लगाने के बाद
इसको यहाँ से ये जो फ्लॉपी टाइप ऊपर आपको नज़र आ रहा है कॉर्नर में, यहाँ से आपने इसको सेव कर लेना है। यहाँ पे आपने नाम दे देना है नात 2021, ठीक है। ये कोई भी नाम दे दें जो सूटेबल नाम हो, जिसमें आपको सर्चिंग आसानी हो जाएगी। फिर आप इसको सेव कर लेंगे तो ये अभी हमारे पास ये पहले जो सिंपल थी अब उसमें इको लग चुकी है और ये वहाँ पे सेव हो चुकी है। अब आते हैं तीसरी ऐप की तरफ। तीसरी ऐप जहाँ पे हम सिंपल कोई भी एडिटर लेंगे जिसमें हमने एडिटिंग करनी है, अपनी वीडियो बनानी है। तो आ जाएं, मेरे पास जो मैंने आपको तीसरी ऐप बताई थी माई मूवी, इसको आप ओपन करें। इसको जब आप ओपन करेंगे तो इसमें हमने वो वीडियो डालनी है, ठीक है। यहाँ पे वीडियो पे आ जाएं। वीडियो पे आने के बाद आपकी जो मुतल्लिका वीडियो है वो ये आपके पास पड़ी हुई है 42 सेकंड वाली, ठीक है। इसको आपने इसमें इंक्लूड कर लेना है। यहाँ से नेक्स्ट का बटन दबाएं। ये अब आपके मीडिया प्ले जो वीडियो एडिटर प्लेयर है उसमें ये चीज़ आ चुकी है। अब आपने क्या करना है, आपकी जो वीडियो थी जो अभी सिंपल है, इसको अगर हम प्ले करेंगे तो ये सिंपल है, इसको आपने इस पर क्लिक करना है। इसकी जो ओरिजिनल आवाज़ है जिसमें इको नहीं लगी हुई उसको आपने यहाँ से म्यूट कर देना है ठीक है। ये आपको नीचे म्यूट का अनम्यूट है और इसको म्यूट का ऑप्शन कर देना है, ठीक है। इस पर क्रॉस तक जाएगा ये म्यूट हो जाएगी। अब होगा ये जो आपकी अपनी वीडियो थी ओरिजिनल वीडियो जिसमें बग़ैर इको की आवाज़ थी वो आपकी म्यूट हो चुकी है। अब असल मरला है कि आपने जो इको लगाई थी जिस ऑडियो में आपने उसको इंपोर्ट करना है। तो यहाँ से आगे आए तो ये आपके पास ऑप्शन आता है यहाँ से, यहाँ पे म्यूज़िक का, ठीक है। यहाँ से आपने म्यूज़िक ऐड करना है। तो ये आप लोकल में आएंगे, क्लिक करेंगे तो लोकल में यहाँ से आप सर्च कर लें कि आपने अभी जो नात जिसको आपने इको लगाई है उसका नाम हमने रखा था नात 2021, ठीक है। तो ये आपके पास नात 2021 आ चुकी। यहाँ से आप इसको यूज़ में करेंगे तो ये आपकी अब होगा क्या, आपकी वीडियो वही रहेगी लेकिन ऑडियो आपकी कौन सी चल जाएगी, जिसके साथ आपने इको लगाई हुई है। ये इसको आप यहाँ से इंपोर्ट कर लें, ठीक है। तो ये आपकी एक्सपोर्ट हो जाएगी। तो सिंपल ये आपकी नात यहाँ पे इको लग के रिकॉर्ड हो चुकी है। आप अपने बच्चों से नात पढ़ाएं, खुद पढ़ें, ठीक है। जहाँ पे मर्ज़ी घूमने जाएं वहाँ पे रिकॉर्ड करें। उसको आके इको कैसे लगानी है, लगाने के बाद आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे कर सकते हैं, फेसबुक पे कर सकते हैं, अपना यूट्यूब चैनल बना लें उस पर अपलोड कर सकते हैं। वीडियोस देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़ जाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और फीडबैक के लिए कमेंट्स लाजमी करें। बहुत शुक्रिया।